ओके, तो एडल्ट्स में नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए मुझे बहुत रिक्वेस्ट थी कि हमें मेडिकेशन से ज़्यादा थोड़ा इस तरह की नेचुरोपैथी में से बताया जाए कि जो ना सिर्फ हमें ताकत भी दे, क्योंकि जैसे एज बड़ी होती जाती है ऑब्वियसली आपका इम्यून सिस्टम भी कॉम्प्रोमाइज़ होता है। प्लस आप लोगों का इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज़ है तो आपकी डिफेंडिंग कैपेबिलिटी जो बॉडी की है ना वो नहीं रहती जो आपकी यंग एज में थी। अब मैं आप लोगों को बूढ़ा या बुज़ुर्ग नहीं कह रही, लेकिन बहरहाल आफ्टर 25-30 ईयर्स हो गए, 35, आप लोग कोशिश करो मेडिकेशन के साथ जो मैं अब चीज़ बताने लगी हूँ आपने ये ज़रूर करना है और मुझे लाजमी कमेंट्स में बताना है आपको कितना फ़ायदा हुआ है, क्योंकि आई एम 100% श्योर इससे तो आपको बहुत फ़ायदा होने लगा है। तो गाइज़ आप लोगों ने क्या करना है, काले चने लेने हैं भुने हुए 100 ग्राम्स, ठीक है, और 100 ग्राम्स ही आपने मिश्री का पाउडर लेना है, ठीक है। इन दोनों को आपने बहुत अच्छी तरह ना मिक्स करके रख लेना है और फिर आपने ये 2 टेबलस्पून सुबह में 2 शाम में ना आपने इसे गर्म दूध के साथ ऑक्यूपाई करना है, पीना है, इसे खाने हैं, ठीक है। और देखना इसमें आपको ना सिर्फ ताकत देगा, प्लस ये जो नज़ला ज़ुकाम खांसी की वजह से ना फटीग्ड और एक वीकनेस होती है बंदे से ना, इतना जिस्म में दर्द होता है कि उठने की हिम्मत नहीं हो रही होती है, तो ये उसे बड़ा कॉम्बैट करता है। प्लस आप लोग क्या करो इसके साथ, ये तो एक हो गया ना, मैंने 2-3 आपको एक चीज़ बताने लगी हूँ। सेकंड इसकी एक रेमेडी मैं बता रही हूँ एज़ पर हमारा नेम ऑफ़ द चैनल रेमिडेशन विद मेडिकेशन। तो मेडिकेशन से पहले रेमेडी मैं बता रही हूँ, आपने 4 से 5 ना मुनक्का लेनी है, यानी कि जो बड़ी किशमिश होती है, उसके अंदर 1 पीस दालचीनी और इन 2 और ना थोड़ी सी अदरक प्लस 3 to 4 छोटी-छोटी जो काली मिर्च के दाने होते हैं वो, और आपने ना इसे 5 मिनट के लिए ना 1 कप ऑफ वाटर में बॉईल कर लेना है, राइट। फिर जैसे ये बॉईल हो जाएगा ना 5 मिनट्स के बाद आपने थोड़ा सा इसमें शहद मिला के ना ये पीना है। ये समझ लो आपकी ना फ्लू की कॉम्बैटिंग ड्रिंक है, ठीक है, डिफेंड करती है, जरासीम हो, आपकी कोई भी बॉडी एक्स हो, नज़ला ज़ुकाम, जमा हुआ रेशा, हर चीज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। और अगर किसी को ना शदीद खांसी होती है ना, मतलब मुझे बताते हैं लोग ये ड्राई कफ़ भी है कभी कभी हो जाती है, तो उसके लिए ना एक बहुत एक आजमूदा टोटका चलता आ रहा है, मतलब एक रेमेडी है। जब मैं छोटी सी हुआ करती थी मेरे तो घर में, तभी ये चीज़ होती थी प्रैक्टिस में ना, इसलिए शेयर कर रही हूँ। कच्चा अमरूद लेके ना उसको आपने फ्लेम पे जला लेना है, लो फ्लेम पे, ठीक है। जैसे ही वो जल जाएगा ना उसका आपने एक पाउडर बना लेना और उसमें थोड़ा सा काला नमक और शहद मिला के ना चम्मच के अंदर, वो आप लोगों ने फ़ौरन कंज्यूम कर लेना और ऊपर नीम गर्म पानी का 1 घूंट या 2 घूंट पी लो, ठीक है। इससे आपकी खांसी में बहुत फ़र्क होता है। नहीं पीना पानी मत पियो, खाली इसी को कंज्यूम कर लो, खा लो ना उसका रेशा, कच्चा अमरूद बहुत फ़र्क देता है खांसी को, राइट। अच्छा जी, और फिर पैरासीटामोल या ब्रूफिन ज़रूर अपने घर में रखो, अपने फर्स्ट एड बॉक्स में, ठीक है। और मैं सिरप्स वगैरह आपको बताती हूँ आप लोगों ने क्या करना है, यानी कि आप चाहो तो सिरप एरेनिक या टेबलेट एरेनिक वो रख सकते हो, ठीक है। फ्लू इसके साशे आते हैं, गर्म पानी में ना वो मिला के पी सकते हो। जोहर जुशांदा होता है, आप वो दूध में, चाय में, पानी में वो बना के पी सकते हो। सिरप हाइड्रालीन है, कफ कोल्ड है, पल्मोनोल है, सिरप एसीफाइल है बेहतरीन, ठीक है। और एक्टिफाइड पी कोल्ड की टैबलेट्स आती हैं, बच्चों में अगर देना चाहो तो सिरप टेम्परामिन बेहतरीन है, सिर्फ इसी तरह एसीफाइल सिरप बेहतरीन है, ठीक है। ये मैंने आपको वो मेडिकेशंस बताई हैं जो एक आजमूदा हैं, इसके अलावा भी ज़रूर होंगी, लेकिन जो मैं अपनी प्रैक्टिस में ज़्यादातर देखती हूँ, ज़्यादा देती हूँ, जिसके ज़्यादा रिव्यूज़ मेरे पास अच्छे हैं, वो मैं आपको शेयर कर चुकी हूँ। इसके अलावा ना मेरे पास बहुत एक शदीद रिक्वेस्ट आई हुई थी कि जमा हुआ नज़ला जो है, जमा हुआ रेशा जो होता है ना, उसका भी कुछ बताएं। ऐसे होता है कि दिमाग में चला गया ना, जम चुका है हमारा नज़ला ना, तो अगर आप उसका ना, वो डिपेंड करता है उसकी कॉज क्या है, वायरल है, बैक्टीरियल है, फंगल है, या कोई पॉलिप तो नहीं है जिसकी वजह से ये मसला हो रहा है। जब नज़ला जम जाता है ना, इतना शदीद सर में दर्द होता है, आँखें दरमियान का दुख रहा होता है ऐसा कि मैं पेशेंट के पास जब देखती हूँ ना, मुझे देख के ही समझ आ जाती है इनको क्या है। तो हम उनको ना नेज़ल स्प्रेस देते हैं, ठीक हो गया, जो नेज़ल स्प्रेस नॉर्मल सलाइन वाले होते हैं वो स्प्रे देते हैं, एंटीबायोटिक देते हैं अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, एंटीवायरल देते हैं अगर वायरल इन्फेक्शन है, ठीक हो गया। इसी तरह म्यूकोलिटिक एजेंट्स होते हैं उनके लिए, जो म्यूकोलिटिक, कोई भी फार्मेसी में जाओगे ना, मैं इसलिए आपके साथ इस तरह का नेम शेयर करती हूँ कि आप फार्मेसी पे जाओ तो आपको मिल जाए, किसी एक स्पॉन्सर नहीं करती मैं किसी कंपनी को ना, जनरली बात कर रही हूँ। कोशिश करो आप ऐसे एरिया पे मत जाओ जिनको इस तरह का जमा हुआ साइनोसाइटिस, इसे हम बेसिकली कहते हैं, जमा हुआ नज़ला, ठीक है। तो आप ऐसी एरिया पे मत जाओ जहाँ स्मोक या डर्ट का ज़्यादा मतलब धुएं में हो, हवा में हो, ठीक है। अक्सर लोग लकड़ियाँ जला के गर्मा, मतलब विंटर्स में अमूमन ये होता है, बॉन फायर्स में ना स्मोक हो रही होती है, तो उसे अवॉइड करो, ठीक है। कोशिश करो स्टीम लो, 2 मतलब पानी के अंदर ना अगर कर सकते हो तो नीम के पत्ते डाल लो, ठीक है।
या विक्स डाल लो, या फिर हो सके तो सफ़ेदे के लीव्स डाल लो, ठीक है। उसकी आपने स्टीम लेनी है। फिर हॉट ड्रिंक्स, बॉयल एग्स, पैनाडोल टैबलेट अगर फ़ीवर है तो वो यूज़ करो। खाने पीने में भी अपना गर्म चीज़ें, जैसे आपको एग्स और मैंने हॉट ड्रिंक्स बताई हैं, वो लो, ठीक हो गया। अच्छा जी, और आपकी ना मैं एक बात बता दूँ, एक हमारी ना इन फ्लू के टेट्रा वैक्सीन भी आती है, वैक्सीनेशन होती है उस नाम से, एडल्ट्स के लिए होती है जिनको बार बार फ्लू हो, ठीक है, ईयर के अंदर। तो वो कम से कम ना एक बार ज़रूर साल में वो वैक्सीन करवा लें, काफ़ी बेहतर होता है उनके लिए, ठीक हो गया। ओके जी, सम अप किया मैंने इसको अपनी तरफ से, तो बहुत शॉर्ट रखा है, मुख्तसर बट बेहतरीन, राइट। मुझे ज़रूर आप लोगों ने इसी तरह सब्सक्राइब करते रहना है, लाइक करना है, शेयर भी करना है, प्लस दुआओं में याद रखना है। और अगर इसके अलावा कुछ आप चाहते हो अपनी मर्ज़ी का, तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ मेरे पेशेंट्स मुझे क्लिनिक पे आके ही कहें, या मुझे जिनके पास मेरा क्लिनिकल व्हाट्सएप नंबर है वही मुझे बताएं। आप लोग भी मुझे, यू कैन कमेंट डाउन बिलो, आई कैन टेल मी कि कौन सा टॉपिक आपके लिए कवर करूँ मैं, राइट। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। ओके जी, अंटिल नेक्स्ट टाइम, टेक केयर, बाय।